कफ सिरप्स का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल आजकल बच्चों में ही होता है। तो अगर आप भी अपने बच्चों के लिए कफ सिरप लेने जाते हैं और आपने उसमें डाईइथाइलिन ग्लाइकोल के लेवल्स को एक बार नहीं देखा कि कितना डाईइथाइलिन ग्लाइकोल इस कफ सिरप में यूज़ हुआ है, सो ये आपकी बच्चे की किडनी में एक्यूट इंजरी कॉज कर सकता है एंड इवन डेथ भी कॉज कर सकता है। और बच्चों के अंदर ही कफ सिरप्स हम सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं क्योंकि बच्चों में इम्यूनिटी थोड़ी सी लो होती है और उसकी वजह से उन्हें खांसी जुकाम जैसी प्रॉब्लम रिकरेंट होती रहती हैं। तो इंस्टेड ऑफ यूजिंग दीज कफ सिरप्स आप अपने बच्चों के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन यूज़ कर सकते हो विच आर रिलेटिवली मोर सेफर एंड दे डू नॉट हैव एनी साइड इफेक्ट्स लाइक दिस।